Hello, namaste, assalamu alaikum, and welcome everybody. Welcome back to Roll Life of Planless. So it's Thursday, or end of the month. अभी रमज़ान आ रहा है. So रमज़ान आ रहा है. It's like new beginnings for me. Inshallah, I'm planning for something new. और आज मेरा जो चीज़ है बाहर जा रहा हूँ तो कुछ चीज़ है. In the sense kind of new beginnings तो कुछ तो होगा ना. Like if you are going to a college तो वहाँ पे एडमिशन होगा. इफ़ यू आर गोइंग टू ऑफिस वहाँ पे इंटरव्यू होगा. इफ़ यू आर गोइंग फॉर बाइक कार वहाँ पे सिग्नेचर विग्नेचर होगा. ऐसा मेरा भी कुछ है. तो बस उम्मीद है कि हो जाएगा इंशाअल्लाह. तो अगर हो गया तो इट्स लाइक अ वेरी न्यू बिगनिंग्स फॉर मी. न्यू एनवायरनमेंट, सब कुछ नया नया लगेगा. एंड आई एम गुड टू गो. बाय द वे हाउ आई एम लुकिंग, कैन यू पीपल नोटिस मेरे आंखों में सुरमा है, वो भी रेड कलर वाला, विच आई लव इट. अभी द थिंग विच आई वांट टू टेल यू इज़ अभी जाऊंगा और मैं वो करूंगा. उसके बाद मेरा एक्चुअली आज का प्लान था मस्त सोने का. यार मस्त सोना था मेरे को, लेकिन वो नहीं हुआ. तो अभी जाऊंगा, उसका काम करूंगा, उसके बाद मैं पानी नहाऊंगा, उसके बाद नमाज़ पढ़ूंगा, उसके बाद सोऊंगा. सो दैट इज़ द प्लान फॉर दिस कम्प्लीटली. डायरेक्टली इफ्तियारी को उठूँगा क्योंकि मेरे अंदर नींद इतना ख़त्म हो गया, इतना ख़त्म ही हो गया. तो जस्ट वांट टू कंप्लीट माय नींद. और मैं क्या ऐसा उल्टा फिर रूँ बोले तो व्हेन आई एम रिकॉर्डिंग द थिंग इज़ ऐसा धूप हो रही है. इफ आई एम टर्निंग लाइक दिस अंधेरा छा जा रहा. सो दैट्स हाउ इट इज़. एंड द थिंग इज ऑन ओ ब्रो दिस वाज अ गुड कार्स. आई जस्ट शो यू क्योंकि अभी मैं वीडियो में उधर तक जाऊँगा तो आई शो यू द बेस्ट कार्स यहाँ पे. एक्चुअली दुबई में क्या है बोले तो इट्स नॉट लाइक कि हर जगह आपको लैम्बोर्गिनी रोल्स रॉयस दिखेगा, बट इट्स लाइक कि यहाँ पे दिखेंगे कार्स. क्यों बोले तो सी आई जस्ट एक्सप्लेन यू द मार्केट ईजीली. इंडिया में एक फॉर्च्यूनर ख़रीदना है तो कितने की पड़ेगी ब्रो? लाइक फॉर एग्जांपल 45 से 50 लाख तक पड़ जाएगी व्हेन इट्स ऑन रोड प्राइस. पूरा जब होके ऑन रोड पे आएगी 45 to 50 लाख होगी. एक्चुअल कॉस्ट है उसका 20 लाख का है. मोस्टली 23 लाख 24 लाख तक ही है, उससे ज़्यादा उसका रेट नहीं जाएगा. और ये देखो टोयोटा कैमरी यहाँ पे जो आ रही है ना, दिस कार इंडिया में कितना है पता है? 57 लाख से ब्रो. 57 लाख से टोयोटा कैमरी, समझ रहे हो? मतलब इतना ज़्यादा. यहाँ पे कितना आराम से, अगर इफ़ यू आर कैलकुलेटिंग इन इंडियन मनी, एक्चुअली आई एम नॉट अलाउड टू क्रॉस द रोड हियर बट आई एम स्टिल क्रॉसिंग. भाग. ओके तो इंडिया में टोयोटा कैमरी ही 57 लाख से. यहाँ पे कितने में मिलेगी पता है? 20-25 लाख में मिल जाएगी. क्योंकि इंडिया में क्या है, इतना टैक्स है ब्रो. फॉर्च्यूनर का कार के प्राइस से ज़्यादा टैक्स ज़्यादा है. कार का प्राइस कम है, टैक्स ज़्यादा है. SUV टैक्स, ऑन रोड टैक्स, ये टैक्स वो टैक्स, क्या क्या टैक्स, भला बत्तर का टैक्स. तो इट्स सो हार्ड टू बाई कार्स इन इंडिया. यहाँ पे आराम से ले सकते हो, इट्स नॉट दैट हार्ड. सी ये आके ये जो कार्स खड़ी ना रेंटल के कार्स है, मोस्टली कॉन्वर्ट, लैम्बोर्गिनी, जी वैगन. और वो साइड जाओगे ना और ज़बरदस्त है, बाबस है, सब कुछ है. यहाँ पे एक और रोल्स रॉयस भी रहती है, मिनी कूपर भी है. मिनी कूपर यूज टू बी माई फेवरेट ब्रो, बट कन्वर्टेबल मिनी कूपर. ये देखो जिम्मी यहाँ पे लोग खिलौने के जैसा यूज़ करते हैं, छोटा ऐसा खेलने के लिए. दैट्स हाउ इट इज़ ब्रो. और फिर देखता हूँ और क्या क्या होता है. I'll post you back. Okay. So I just met this two cute couple today. और इनका नाम है, क्या नाम है? सिफा. और आपका नाम है? मेरा मंसूर. हाँ अच्छा. हमारे तरफ कर रहा है क्या? नहीं दो साइड भी है. अच्छा तो ब्रो आई जस्ट गॉट टू नो कि इनके 3 क्यूट किड्स है, इतने बड़े वाले. और इनको देख के ऐसे नहीं लगता है कि ये लोग बच्चों के पेरेंट्स है बोल के. माशाल्लाह दे आर सो स्वीट. आई गॉट ए फ्री राइड इन दिस ब्रो. देखो एक कोट में आपको ऐसा लगेगा कि ये जो कार है यहाँ पे इन्हीं की बिलोंग करती है, लेकिन ये एक्चुअली सेल्स पर्सन है कार के. कितने में लेना मनो? हाँ
जोर से मारो ना कद में तुम नंग मार डालती आज जान दो कौन सी मॉडल बोलो जान दे खाली मॉडल बोलो जी अस्तगफिरुल्लाह मर्सिडीज AMG बर्बस बोलो कौन सी क्या वो बकरा अच्छा चाकुआ की दुकान के वास्ते एडवर्टाइज करेंगे बरका बकरा नहीं बकरा रोज़ा लगा है क्या करूँ रोज़ा लगा है मुझे ये कौन सी कार है वो i10 वाह कौन सा को तुम्हारा अनंतपुरा हेलो कुछ कैमरा खराब रहता है ये ऐसे वीडियो बड़ा फिर so this my friend is telling that this car here this car is i10 you know i10 मेरी car is i10 okay he just named Lamborghini as i10 I don't know how he told us but it's okay see can you just see his blazer mashallah he looks so good his name is Abbas Iman सुनाता नहीं माइक नहीं है नहीं हवा आती है नहीं समझ में आ रहा अब अपना रोज़े में क्या क्या मिलेगा समोसा माशाल्लाह इंशाल्लाह लबन और ये जागी मस्जिद ये बस स्टैंड मिलेगा कहीं के मस्जिद कौन सा बस स्टैंड था तुम्हारा बस स्टैंड एजाज था क्या अंतापुर बस स्टैंड हाँ अंतापुर बस स्टैंड हाँ देखो रोल्स रॉयस गोस्ट नहीं फैंटम वाह इसका नंबर प्लेट देखो तुम्हें अंदाज लगा सकती है ना गरीब की ना तो अमीर की नहीं तो नॉर्मल प्रॉपर्टी ले लो गच्चू बैठो जे अरे हाय हाँ पिचिंग करता था मैंने उठा के उड़ा के मार क्या इचिंग करता था पिच okay Okay, so this is the masjid. This is a beautiful masjid where everybody comes for the iftiyari. Inshallah, this every day it depends like whether you are getting the food or not because it depends on your luck. क्योंकि मतलब ज़्यादा दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम माशाल्लाह so that's how it is. अभी मैं दिखाता हूँ क्या क्या मिला हम लोगों को. Okay, bye. बाबर भाई दबा के चलना है दबा के जूस नहीं निकलना है बाहर नहीं आपको नहीं मिला ना जी आज को नहीं मिला है समझो तो अंबल ले खाता है तो नहीं वो वाला कवर नहीं मिला ना वो वाला कवर नहीं मिला वो वाला उसमें अंदर कुछ नहीं है ये बहुत है अभी बोलेंगे पूछो ना Allahu Akbar. The best thing about UAE, you'll have food, enough food for everybody. وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد أتاك حديث الجنود وفرعون ثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم बताओ ना bro these are the important words No, I'm just giving you a lot of suggestions. give this suggestion to the everybody so that everybody of my age will get to know Please get married. Have your Allah life. Akbar Tawba so this guy told me that don't get married soon girls become जितना भी mature लड़की को लेके आओ they'll become immature after the marriage thing As a wife, they are immature, but focus on your career first.
Go after your goals. Don't run behind hole. Yeah, don't run behind black holes. Anyways, going to trap. Don't trap soon. Okay. वो बोलो ना, the girl get immature. When it comes to husband, every girl will be. I think they think with thought, not with practicality and all. الأبواب They تغلق. don't have. I personally feel I don't know if it is happening with everyone or not, but as per my knowledge, You they- told everyone. I just told everyone. Yeah. All Sorry, girls. yaar. Women. Women. सलमान खान की बात सलमान भाई की बात याद रखो, पैसे के पीछे भागो, सब आ जाएगा. सब आ जाएगा. المحطة Okay. الإباحية. Dropping at 12:30. If you can change this graphic to a PCE table, maybe you can talk a little bit about it. It's my impression that the market is likely to look through any surprises when it comes to the inflation component of personal consumer expenditures and focus more on the personal spending. This comes after we've gotten another round of retailers warning on the U.S. consumer. The latest coming from Lululemon, a profit warning yet again warning on the U.S. consumer. Is it too early for this to show up? One second. We can have to wait for more clarity on tariffs. Today he'll upload a vlog. Please don't upload a vlog. Please. YouTube पे बात डाल. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow, कितने क्लैप्स हैं? Everybody is fasting. Enough claps. Bro, wait. What wait? Fasting. Alhamdulillah. What is that? Oh, it will come see. जल्दी जाओ ना, खत्म खाओ जल्दी, लेट हो जाएगा. भाई अभी पकड़, मैं गिफ्ट देता हूँ. मैं भी हूँ. तू कैसा है? क्या मैं लेके आया? चल मैं नहीं पकड़. ब्रो, होल्ड दिस. Don't. इधर गया. This is a beautiful mosque, bro. This masjid is so beautiful. Let me show, okay? Well, let me show. I loved it, bro. यहाँ पे पार्क के बाहर दिस लाइक अ मिनी एरिया, यहाँ पे भी पढ़ने वाला. कितना साइलेंट वाला वाइब है ना. ऐसा एक मस्जिद पीटीएम में बनना है इंशाअल्लाह. So vibrant, you know, mashallah.